दोस्तों ये हमारा ट्रक इसमें क्या भरा पड़ा है, मिट्टी। और हम आगे पुल में लेके चलते हैं अपने पुल पे की तरफ को। तो ये चल गया हमारा ट्रक। अब डिंग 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 डिंग, ये देखो आ चुका है हमारा ट्रक। और यहाँ पे अब हम इसको लोडेंगे ट्रक को अपने। तो देखो अब इसको हम यहाँ पे इसको करते हैं सीधा। ये देखो कितना बड़ा ढेर लगा दिया हमने। ये देखो ये कितना बड़ा ढेर लग गया यहाँ पे। और इधर ये क्या क्या, अबे इधर तो बुलडोजर भी खड़ी है मिट्टी भरने के लिए। और इधर ये ट्रैक्टर भी है। और इधर ये बाइक है, बाइक। और ये हमारा बुलडोजर। अब हम चलाते हैं बुलडोजर को। और देखो इसको हम भरते हैं अपने ट्रक के लिए। और ये भरा, ये देखो ये कितनी अच्छा है, कितना अच्छा देखो भर रहा है। वाह नाइस। देखो फिर से भर दिया। देखो फिर लेके चलते हैं इसको। ये देखो ये डाल दिया इसने इसमें। अब इसको ना एक सा कर देते हैं हम, एक सा कर देते हैं ताकि ये बिल्कुल लेवल में हो जाए। तो ये हो चुका है एक सा बिल्कुल रेडी। और चलाते हैं अपना हम ट्रक के लिए। तो ट्रक यहाँ पर डालेंगे, यहाँ पर गड्ढा सा हो रहा है। देखो ये गड्ढा हो रहा है, जमीन दिखाई दे रही है। तो हम इसको यहाँ लोड देते हैं। ये यहाँ लोड दिया हमने। हम लेके चलते हैं अपने इस ट्रैक्टर को। ये भी थोड़ा बहुत एक्सा करेगा अपने टायरों से। देखो ये टायरों से एक्सा कर रहे हैं। ये देखो वाह नाइस। देखो ये बिल्कुल एक्सा हो गया। अब लेके चलते हैं अपनी बाइक को। ये आ गई हमारी बाइक। और तो देखो ये भी एक्सा हो चुका है। देखो वाह, डिंग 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 डिंग, बिल्कुल एक्सा कर दिया।